रहे, मास्क लगाएं और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें। नाक के नीचे कोई भी न करे, मास्क सभी नाक के ऊपर लगाए। मुंह के नाक के नीचे मास्क रखने से कोई फायदा नहीं मास्क लगाने का, इसलिए प्रॉपर तरीके से उचित तरीके से मास्क लगाए और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें। शिव कुमार, नाक के ऊपर मास्क करो। सभी से अनुरोध है कि मास्क उचित तरीके से लगाएं, नाक के ऊपर तक रखें, गले में न लटकाएं, मुंह पर न लटकाएं। माननीय मुख्यमंत्री जी ने एक अभियान चलाया है कि आज हम 11 बजे और शाम को 7 बजे जब सायरन बजेगा तो खड़े रहकर मास्क लगाएंगे और गोला भी बनाएंगे सोशल डिस्टेंस का पालन करते हुए। मैं सभी से निवेदन करूंगा, जिस प्रकार के कोरोना के पेशेंट हमारे इंदौर में बढ़ रहे हैं उसमें ये सावधानियाँ बहुत ज़रूरी है और ये जन जागरण अभियान में हम सब मिलकर, सभी जनप्रतिनिधि अधिकारी मिलकर उस पर काम करेंगे और इस कोरोना की लड़ाई में हम जीतेंगे। मुझे भी आज इंदौर रहना था, लेकिन आज पार्लियामेंट व्हिप जारी हुई है, इसलिए मैं दिल्ली में आया हूँ। और मैं आप सबसे करबद्ध निवेदन कर रहा हूँ कि इस अभियान में जुड़ें और कोरोना की लड़ाई में सब मिलकर लड़ें। धन्यवाद। निवेदन है, मास्क लगाएं और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें। नाक के नीचे कोई भी न करे, मास्क सभी नाक के ऊपर लगाए। मुंह के नाक के नीचे मास्क रखने से कोई फायदा नहीं मास्क लगाने का, इसलिए प्रॉपर तरीके से उचित तरीके से मास्क लगाए और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें। शिव कुमार, नाक के ऊपर मास्क करो। सभी से अनुरोध है कि मास्क उचित तरीके से लगाएं, नाक के ऊपर तक रखें, गले में न लटकाएं, मुंह पर न लटकाएं। वेब दुनिया की सभी से अपील है कि भीड़ भाड़ से बचें, मास्क पहने व सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें। साथ ही सोशल डिस्टेंसिंग का पूरा